नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेनाड्रिल सिरप के बारे में। तो इसका ड्रग नेम है डिफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट। इसकी यूजेस के बारे में बात करते हैं तो बेनाड्रिल सिरप मुख्य रूप से खांसी, सर्दी, जुकाम और एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, छींक आना, आंखों से पानी आना और गले की खराश को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। इसके मुख्य उपयोग और फायदे: खांसी से राहत, सर्दी और जुकाम, एलर्जी के लक्षण, गले में जलन। सावधानी: इस दवा का इस्तेमाल अपनी मर्जी से बिल्कुल न करें। इसे हमेशा योग्य डॉक्टर की देखरेख में लिया जाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।